नमस्कार, मैं सरिता सोनी और आप देख रहे हैं बीकेटी न्यूज 24। आज की कुछ खास खबरों को जानने के लिए आइए चलते हैं खबरों की ओर। तेज बारिश से घरों में घुसा पानी, सड़कें जलमग। जिला झांसी के ग्राम साकिन में तेज बारिश के चलते ग्रामीणों की मुश्किल में बढ़ गई। मूसलाधार बरसात में नगर एवं गांव में आफत खड़ी कर दी। भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। कई घरों में पानी घुस गया, कई जगह जल भराव हो गया। सभी जगह पानी पानी नजर आ रहा है। बारिश से कच्चे मकान की गिरने की सिलसिला भी जारी है। नालियों से पानी ना निकलने के कारण बारिश का पानी सड़कों पर भरा हुआ है। आइए देखते हैं मौत से प्रभाकांत मिश्रा की रिपोर्ट।